हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर वीवो मोबाइल में साउंड नहीं आ रहा है या स्पीकर नॉट वर्किंग वाली प्रॉब्लम आ रही है तो कैसे सही करेंगे। तो इसके लिए मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है, फिर थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर वॉल्यूम चेक कर लेना है। अगर वॉल्यूम कम रहेगा तो भी साउंड कम आता है, तो सबसे पहले आप यहाँ से वॉल्यूम फुल कर लेना। अगर यहाँ से कोई प्रॉब्लम रहेगी तो सही हो जाएगी। अब वापस आते हैं। अगर इस तरीके से भी सही नहीं होगा तो फिर मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है, फिर नीचे आएंगे तो यहाँ पर सिस्टम सेटिंग्स या एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर नीचे आएंगे तो बैकअप एंड रीसेट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर नीचे रीसेट फ़ोन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर रीसेट ऑल सेटिंग्स या रीसेट सिस्टम सेटिंग्स ओनली का ऑप्शन मिलेगा और इस पर क्लिक करने से आपके मोबाइल की जो सेटिंग है रीसेट हो जाएगी और कुछ भी डिलीट नहीं होगा, जैसे कि फ़ोटो, वीडियो, कॉन्टैक्ट नंबर, फाइल, डॉक्यूमेंट कुछ भी डिलीट नहीं होगा। तो इस पर क्लिक करना है और मोबाइल का जो लॉक स्क्रीन का पैटर्न या पासवर्ड है उसे डालकर ओके कर देना है। अब वापस आते हैं। आप चाहें तो इस सेटिंग को यहाँ से भी कर सकते हैं। सेटिंग्स में आना है, सर्च बार में क्लिक करके यहाँ पर टाइप करना है रीसेट। तो यहाँ पर रीसेट ऑल सेटिंग्स या रीसेट सिस्टम सेटिंग्स ओनली का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर क्लिक करके आप यहाँ पर आ जाएंगे, फिर यहाँ से आसानी से कर सकते हैं। अब गाइस इतना कर लेने के बाद अपने मोबाइल को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना है। आप चाहें तो रीस्टार्ट भी कर सकते हैं और फिर एक बार अपने वॉल्यूम वाले बटन को दबाकर और यहाँ पर आपको चेक कर लेना है वॉल्यूम कम तो नहीं है। अगर एक कम रहेगा तो यहाँ से आपको फुल कर देना है। अब जो भी प्रॉब्लम रहेगी सही हो जाएगी। तो गाइस उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।